हेलो दोस्तों, पीएस टेक्निकल में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं और ताकि अगला नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। आज अपन बात करने जा रहे हैं वॉशिंग मशीन के बारे में। कपड़े धोने के लिए जिसका यूज़ किया जाता है तो उसके बारे में अलग अलग प्रकार से बात करेंगे। कितने प्रकार की कौन कौन सी मोटर यूज़ की जाती है और कितने आरपीएम की, इनसे संबंधित जितने क्वेश्चन बनेंगे वो आज अपने डिटेल से स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे। ठीक है, तो आज के लिए जो अपना मेन टॉपिक आपको बता दिया गया है, वॉशिंग मशीन के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। ठीक है, तो चलते हैं वॉशिंग मशीन के पहले स्टेप के बारे में। तो पहला क्या है कि वॉशिंग मशीन क्या कितने प्रकार की होती है? 3 प्रकार की होती है। ठीक है, कौन कौन सी होती है? मैनुअल या साधारण वॉशिंग मशीन, और सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, और पूर्ण ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। ठीक है, तो यहाँ पे जो मैंने WM लिख रखा है तो इसका मतलब क्या है? वॉशिंग मशीन है। ठीक है, तो सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन हो गया, मैनुअल हो गया। ठीक है, मैनुअल अपने जो साधारण पहले यूज़ किया था जिसके अंदर ड्रम नहीं होता था वॉश करने के लिए, ओनली धोने के लिए होता था, कपड़े सुखाने के लिए कोई ड्रम वगैरह यूज नहीं किया जाता था। उसके बाद में आई दूसरी सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जिसमें अपने आसानी से टाइमर के द्वारा सेट कर देते टाइमिंग, उतने देर ड्रम घूमता था। उसके बाद में अपने वॉश करने के लिए कपड़ों को रखते थे जिसमें साधारणतः मतलब कपड़ों से लगभग पानी निचोड़ देते हैं सुखाने, मतलब लगभग कपड़ों को सुखा देते हैं। यानी कि 2 ड्रम होते थे, एक कपड़े धोने के लिए, एक सुखाने के लिए। ठीक है, उसके बाद में आपकी आती है पूर्ण ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। ठीक है, पूर्ण ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में क्या होता है कि कपड़े, आदमी को कुछ नहीं करना होता है, कपड़े डाले उसके बाद में अपने आप धोती है, अपने आप सुखाती है, सारा काम वो खुद करती है। ठीक है, टाइमर ऑटोमेटिकली सेट होते हैं। ठीक है, ये अपनी क्या करती, 3 प्रकार की होगी। ठीक है, अब आप आगे चलते हैं किन के बारे में क्या क्या बात करने वाले हैं। ठीक है, तो इसकी क्या, प्रथम जो अपनी मैनुअल या साधारण मशीन थी उसके बारे में बात करें, मुख्य भागों में बारे। तो इसके मुख्य भाग क्या कौन कौन से होते हैं? एक तो होगी मोटर, ठीक है, दूसरी होगी बॉडी, तीसरा होगा वाटर टैंक, चौथा होगा एम्पेलर, पांचवा होगा निकास नली, और पैनल और वर्किंग। ठीक है, तो वर्किंग मोटर होगी, कौन सी मोटर यूज की जाएगी, कैसे कैसे वर्क करेगी उसके बारे में बात करेंगे। दूसरा बॉडी किसकी बनी होती है, क्या चीज़ होती है, और वाटर टैंक क्या होता है ये तो आपको पता ही होगा। यहाँ पे वाटर डाला जाता है, वाटर टैंक होता है ड्रम के अंदर। एम्पेलर हो गया, नीचे के एम्पेलर लगा होता है मोटर के साथ, जिसके साथ वाटर उसका टम्बलर का जो बेल्ट जुड़ा रहता है जहाँ पे ड्रम घूमता है। उसके बाद में निकास नली जहाँ से पानी को बाहर निकाला जाता है, और उसके बाद में पैनल आ गया, यहाँ पे स्विच बोर्ड टाइमर स्विच अपने लगे होते हैं। उसके बाद वर्किंग ये कैसे वर्क करती है। ठीक है, तो आपको जो स्क्रीन पे आप देख रहे हो ये क्या मैनुअल साधारण मशीन तो नहीं है, बट सेमी ऑटोमेटिक है। मैनुअल साधारण मशीन की पिक नहीं मिल पाई है, तो ये आप जो फोटो देख रहे हैं, पिक देख रहे हैं, ये क्या है, सेमी ऑटोमेटिक मशीन की है। ठीक है, तो इसके अंदर जो मोटर यूज की जा रही है या वाटर टैंक है, एम्पेलर है, तो ये आपको दिख रहा है स्क्रीन पे कि कैसे कैसे वर्क कर रहे हैं। ठीक है, तो ये वाटर टैंक आपको दिख रहा है, तो इसके अंदर पानी डाला जाता है, उसके बाद में इसका एम्पेलर घूमता है। उसके बाद में जब कपड़े धो दिए जाते हैं तो उसके बाद में क्या होता है, गंदा पानी निकास नली के द्वारा बाहर निकाला जाता है, और पैनल से टाइमिंग वर्किंग के द्वारा टाइम को सेट किया जाता है। ठीक है, उसके बाद में चलते हैं अपने सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के भागों के बारे में। ठीक है, किसके भागों के बारे में बात करेंगे? सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के भागों के बारे में। तो सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के भाग हैं, पल्सेटर हो गया, वाटर स्ट्रेनर हो गया, वाश ड्रम हो गया, लिंट फिल्टर हो गया, वाटर लेवल सेलेक्टर हो गया, वाश टाइमर हो गया, वाटर इनलेट पाइप हो गया, ड्रेन हो गया, स्क्रबर हो गया, स्पिन ड्रम हो गया, 3 पिन ड्रम, स्पिन ड्रम कवर, स्पिन टाइमर और एजिटेटर, टाइमिंग स्विच, और वाटर इनलेट आउटलेट नॉब और स्पिन ड्रम, और उसके बाद वाटर इनलेट नॉब फॉर स्पिनिंग। तो ये सभी भाग मैंने जल्दी जल्दी में इसलिए बोल दिया कि इतना मतलब बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा तो वीडियो क्या है लंबा हो सकता है। तो इससे पहले कि मैं आपको जल्दी जल्दी में भाग बता दिए, अब इनके बारे में बताऊंगा कि कहाँ क्या क्या कहाँ कैसे लगे होते हैं। जो आप स्क्रीन पे पिक देख रहे हो, तो जो 1 नंबर है इसमें वो तो हो गया अपना, कौन सा हो गया, पल्सेटर। ठीक है, जो 1 नंबर आप भाग देख रहे हो ऊपर स्क्रीन पे वो कौन सा है, पल्सेटर है। उसके बाद में जब 2 नंबर भाग आता है अपना, कौन सा आता है 2 नंबर भाग, वाटर स्ट्रेनर। ठीक है, वाटर स्ट्रेनर जो दे रखा अपने को स्क्रीन पे, वो देखो नीचे जो वाटर स्ट्रेनर होता है एक खड़ा पिन होता है जिसके द्वारा कपड़ों को आसानी से आसपास में घुमाता है, तो आपस में मिलने नहीं देता है, तो जबकि कपड़े अलग अलग पड़े रहते हैं, उसका काम करता है। उसके बाद में अपना आता है वाश ड्रम। तो वाश ड्रम क्या बारे में आप जानते हो, जिसके अंदर पानी डाला जाता है, इसके अंदर कपड़े को धोया जाता है, उसके बारे में बात कर रहे हैं। चौथा आता है वाटर लेवल सिलेक्टर। वाटर लेवल सिलेक्टर एक साइड में एक कैप लगी होगी, कैप के ऊपर जाली होगी,
तो जाली के वाटर सेलेक्टर करता है, यहाँ पे उसका वाश डाला जाता है, तो उसके ऊपर जो उसकी नोब बनी होगी जहाँ पे जाली सेलेक्ट की जाती है उसको बोलते हैं वाटर लेवल सेलेक्टर। उसके बाद में आता है लिंट फिल्टर। लिंट फिल्टर जो होता है उसी जाली पे वाटर सेलेक्टर लेवल की जाली लगी होती है जो, उसको बोलते हैं लिंट फिल्टर, जिसके अंदर अपने साबुन वगैरह या वॉश करने के लिए सर्फ वगैरह डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आता है वाश टाइमर। 6 नंबर पे आता है वाश टाइमर। वाश टाइमर आप देख रहे हो यहाँ पे अपने उसके टाइमिंग को सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे मशीन जब से लेके कहाँ तक कार्य कर रही है, ठीक है। उसके बाद में आता है 7 नंबर वाटर इनलेट पाइप। वाटर इनलेट पाइप का मतलब होता है यहाँ से पानी को अंदर डाला जाता है और उसके बाद में जो अपने निकास नली है उसके द्वारा बाहर निकाल देते हैं। जब कपड़े धोए जाते हैं गंदा पानी बाहर निकाल देते हैं, तो जो अंदर डालते हैं ऊपर एक नोब दी है जहाँ पे पाइप को कसा जाता है आसानी से। वाश टाइम उसके अंदर इनलेट पाइप होता है जहाँ से पानी को अंदर आसानी से उसमें वाश फिल्टर में वाश टाइमर में डाल सकते हैं, ठीक है, वाश ड्रम में डाल सकते हैं। तो उसके बाद में आता है अपना 8 नंबर। 8 नंबर आ गया ड्रेन होज आ गया। तो ड्रेन होज के बारे में बता दूं, ड्रेन होज क्या होता है कि जैसे कि वही निकास नली बोलते हैं ड्रेन होज को। जैसे कि नीचे की पाइप होती है जो वाश ड्रम के नीचे जो फिल्टर लगा होता है जिसके अंदर जाली लगी होती है, जाली के अंदर कचरा आसानी से अलग रह जाता है और पानी के पाइप से अंदर से बाहर आ जाता है, ताकि पाइप होती है जो चौक ना हो, उसको बोलते हैं ड्रेन होज, ठीक है, जिससे पानी को आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। उसके बाद में आता है अपना स्क्रबर। स्क्रबर क्या होता है, 9 नंबर स्क्रबर अपना, तो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। स्क्रबर क्या होता है कि जो कपड़े सुखाने वाला साइड होती है उसके अंदर जो पतली पतली जाली होती है, जाली के अंदर ऊपर क्या होता है लाइनिंग स्किनिंग दी होती है, उसके अंदर छोटे छोटे छेद किए जाते हैं जिससे कि कपड़े सूखते जब वो पानी होता है जो बाहर निकल जाता है आसानी से, उसको बोलते हैं स्क्रबर, ठीक है। उसके बाद है स्पिन ड्रम। स्पिन ड्रम है 10 नंबर स्पिन ड्रम, उसको बोलते हैं जहाँ पे कपड़े को सुखाया जाता है, वो ड्रम जो घूमता है वाश ड्रम होता है, उसको वो क्या बोलते हैं स्पिन ड्रम बोलते हैं। उसके बाद में आता है अपना 3 पिन ड्रम। 3 पिन ड्रम बोलते हैं, 3 पिन शॉकेट को बोलते हैं जो स्विच अपने उपयोग करते हैं। उसके बाद में स्पिन ड्रम कवर होता है, 12 नंबर अपना आ गया स्पिन ड्रम कवर। वो क्या करता है, जो टाइमर के साथ सेलेक्ट किया जाता है, इससे पहले 2 ढक्कन होते हैं उसके ऊपर, एक ढक्कन खोलते हैं उसके बाद में एक ढक्कन और खोलते हैं जिसके ऊपर कपड़े डाल के उसके अंदर कवर रखा जाता है। उसके अंदर जो जब उसको बंद करेंगे तो मशीन तब जो कपड़े सुखाने वाला साइड ड्रम है वो तभी ऑन होगा, ताकि उसके साथ टाइमर का सेलेक्ट किया जाता है। जब भी उसके साथ कॉन्टैक्ट हो जाएगा तो अपने आप वो आसानी से ऑन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आता अपना एजिटेटर टाइमिंग स्विच होता है। 14 नंबर कौन सा है, एजिटेटर टाइमिंग स्विच। एजिटेटर टाइमिंग स्विच होता है कि जब तक अपने कहाँ तक टाइमिंग सेलेक्ट करेंगे वहाँ तक वो क्या होता है ऑन होता है, उसके बाद में ऑफ हो जाता है, ठीक है। तो एजिटेटर टाइमिंग स्विच उसके बारे में बता रहा है कि जब जैसे 1 से लेकर 15 तक लगभग उसका टाइमिंग सेट होता है, तो 1 से लेकर 5 तक कम मतलब कपड़े ज़्यादा मैले हैं तो 15 तक करके छोड़ सकते हैं। तो एक टाइमर और होता है जिसमें हैवी कपड़े डालने के लिए होता है, सिलेक्ट किया जाता है, यानी कि भारी कपड़े हैं तो उनके लिए अलग सेलेक्ट किया जाता है, तो हल्के कपड़े उनके लिए टाइमर अलग सेट किया जाता है, वो भी एक टाइमर होता है, ठीक है। तीसरा टाइमर आता है वाटर इनलेट और आउटलेट नॉब होता है, जैसे पानी को अगर ऑन ऑफ पे रखोगे तो पानी अंदर रहेगा ड्रम के अंदर, और ऑफ ऑन पे कर दोगे तो वाटर क्या है इनलेट हो जाएगा, यानी कि बाहर आ जाएगा पाइप के द्वारा, ठीक है। वाटर इनलेट नॉब या फोर स्पिनिंग भी बोल देते हैं उसको, ये होते हैं 16 नंबर 15 नंबर हो गया अपना, ठीक है। उसके बाद में चलते हैं अपने आगे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट अपना क्या है कि सेमी ऑटोमेटिक मशीन के कुछ मुख्य भागों के बारे में बात करेंगे। मैकेनिक टाइमर हो गया, ड्रम पंप हो गया, मोटर हो गई, ठीक है। क्या हो गया, मैकेनिक टाइमर हो गया, पंप हो गया, इसका हो गया मैकेनिक टाइमर, और ड्रम पंप हो गया और मोटर हो गया, ठीक है। ये तीनों के बारे में अपने बात करेंगे। मैकेनिक टाइमर क्या होता है, मैकेनिक टाइमर में क्या होता है, एक स्प्रिंग लगी होती है जो कि है लघुपथ व्यवस्था में होती है, घड़ी समय यंत्र कहते हैं, जैसे कि उसको क्या अगर ख़राब हो तो उसको तुरंत बदल देना चाहिए, ये इसके दोष हैं। और उसके बाद ड्रम की बात करें तो कुछ वॉशिंग मशीन गंदे पानी के जैसे सिगरेट निकालने के लिए पंप का उपयोग करते हैं, तो मोटर लगाकर जैसे ही चलाया तो कई बार क्या होता है मेन से मैकेनिक व्यवस्था में करके क्या चलाते तो हैं, बट ड्रम क्या होता है, ड्रम पंप क्या ख़राब हो जाता है, तो उसके बारे में उसका ध्यान रखना चाहिए, कचरा वगैरह उसमें नहीं होना चाहिए। तो जो मोटर का उपयोग करते हैं तो मोटर का स्टार्ट मोटर का उपयोग करते हैं, तो उसमें 1/3 या 1/2 HP मोटर को लगाया जाता है। थर्मल ले लगी होती है, मोटर को ओवरलोड होने से सुरक्षित करती है। जो थर्मल ले लोड होती है तो कभी भी
मतलब लोड से ज़्यादा उसमें कपड़े नहीं डालने चाहिए, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं अपने मोटर की। तो इसके अंदर जो बता रहा हूँ मैं आपको, मोटर का कौन सा उपयोग किए थे, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर का उपयोग किए थे, पहले मैंने बता चुका हूँ आपको। और यहाँ अपने स्क्वायर केज मोटर का भी उपयोग करते हैं। तो जिसकी पावर रेटिंग क्या होती है, 1/4 से लेकर 1/2 HP की होती है। यहाँ पे लिख देता हूँ, 1/4 से लेके 1/2 HP की मोटर का उपयोग किया जाता है। और कैपेसिटर स्टार्ट मोटर या स्क्वायर केज मोटर का उपयोग करते हैं। अगर RPM अपने से पूछ ले तो अपने बोल देंगे RPM क्या होता है, 1500 RPM की बात करते हैं। आगे भी मैं क्वेश्चन जब करेंगे पूरी डिटेल से आपको बता दूंगा। तो अगर वैसे पूछ ले कि लगभग इसका हो जाएगा अपना 0.45 HP की मोटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अगर पूछ लिया जाए कि सप्लाई, तो अपने को पता 230 वोल्ट 50 हर्ट्ज आ जाएगी। और इसके बारे में सबसे ज़्यादा यही पूछा जाता है कि कैपेसिटर कितने माइक्रोफैराड का उपयोग किया जाता है। तो इसके अंदर जो कैपेसिटर माइक्रोफैराड का उपयोग होता है अपने इसके अंदर, तो लगभग 8 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर उपयोग करते हैं। कितने माइक्रोफैराड का, 8 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर उपयोग किया जाता है, यानी कि संधारित्र, ठीक है। और उसके बाद में जो आपसे पूछेगा वो क्या पूछेगा, बॉडी के बारे में पूछेगा ना। तो बॉडी क्या नरम इस्पात की बनी होती है, कोई आयताकार होती है या चोरस भी बनाई जाती है। किस प्रकार, अलग अलग प्रकार का डिपेंड करता है ना। बॉडी का स्टैंड लगा होता है, बॉडी स्टैंड पे टिकी हुई होती है। जहाँ ये सीट के बारे में तो आपको पता लग ही गया कि नरम इस्पात की बनाई जाती है ना, नरम इस्पात का बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद में आता है इम्पेलर, पानी निकास नली, आपको बता ही दिया मैंने इसके बारे में। और इम्पेलर के बारे में बेकेलाइट या चपटे कार के बने होते हैं, इसके बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऊंचाई है, आपको पता ही है। इम्पेलर क्या होता है, चोरस डिब्बा होता है, उसके अंदर जब कपड़े डाले जाते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं। इम्पेलर के बारे में, निकास नली का आपको बता दिया। उसके बारे में बात करते हैं पैनल के बारे में ना। तो पैनल आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। पैनल क्या होता है कि बॉडी के ऊपर लगा होता है, चलाने होते हैं स्विच, टाइमर या वोल्ट मीटर, इंडिकेटिंग लैंप, इसके अंदर सारा कुछ दिया होता है। जो भी अपने स्विचेस हैं वो सर्किट के अंदर सारे दिए होते हैं। कंट्रोल है, पैनल है, उसके बाद स्विच है, जो भी ऑटोमेटिक, ठीक है। उसके बारे में मैं आपको बता दूं, ये वॉशिंग मशीन जो आप देख रहे हो स्क्रीन पे, तो उसके अंदर क्या है, हीटर का प्रयोग किया गया है। जो लाइनिंग वाली डिब्बी दे रखी है, इसके अंदर क्या किया है, हीटर का प्रयोग किया गया। इस प्रकार का सर्किट डायग्राम दे रखा है, ठीक है। इंडिकेटर लैंप लगा हुआ है, हीटर ऑन और मोटर ऑन, और हीटर ऑन के लिए 2 स्विच लगे हुए हैं, ऑन ऑफ। और लास्ट में 2 दे रखा अपने को वॉशिंग व्हील दे रखा है, और नीचे मोटर का प्रयोग किया गया है, ठीक है। देखो से इस प्रकार का डायग्राम है जिसमें हीटर का प्रयोग किया गया, कौन से इस वॉशिंग मशीन में हीटर का प्रयोग किया गया कपड़ों को सुखाने के लिए, ठीक है। उसके बाद मैं आपको वर्किंग बता रहा हूँ अपने को, साधारण वॉशिंग मशीन की वर्किंग के बारे में बात करते हैं। तो जो स्क्रीन पर आपको देख रहे हैं उसके बारे में देख लो, आप आसानी से नाम पढ़ सकते हो, आपको समझ में आ रहा होगा स्क्रीन पे। तो इसके बारे में आपको बता देता हूँ डिटेल से कि इसमें क्या है कि वॉशिंग टब है, जो आपको सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रहा पूरा वॉशिंग टब है। इसके अंदर ही वस्त्रों को डाला जाता है, कपड़े धोए जाते हैं। तो यहाँ पे क्या पाउडर डाल के वॉश मोटर को अपने ऑन कर देते हैं जैसे, उसके बाद में मोटर ऑफ हो जाती है। तो जब क्या वस्त्र अपने आप धुल जाते हैं, तो उसके बाद मोटर ऑफ हो जाती है ऑटोमेटिक बटन के द्वारा। जब टाइम सेट किया जाता है तो वॉशिंग को टब में डालकर अपने निचोड़ के बाहर निकाल के टब में डाल देते हैं, ठीक है। इसके बाद इनलेट पाइप क्या होती है कि जब अपने पानी डालते हैं उसके बाद में जब कपड़े धुल जाते हैं तो आउटलेट से बाहर निकल जाता है ना पानी, जो गंदा पानी है उसको बाहर निकाल देते हैं। और जहाँ 1 मिनट के लिए स्पिन मोटर को चला देते हैं, गंदा पानी जब तक बाहर निकलता रहता है, साथ में निकलता रहता है, ठीक है। उसके बाद में जो कपड़े होते हैं उसको एक बार थोड़ा बहुत पानी में डाल के उसमें वॉश ड्रम में डाल देते हैं। तो उसके बाद में सूख जाते हैं, संपूर्ण तरह से एकदम साफ़ हो जाते हैं, लगभग कपड़े का शुष्क प्रकार के हो जाते हैं, तो आसानी से सूख जाते हैं। इस प्रकार का इसमें दे रखा है, वॉश टब दे रखा है, स्पिन टब दे रखा है, क्लच भी दे रखा है और ड्राइव बेल्ट भी दे रखा है। सब यहाँ पे नाम दिए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे अपने इसके क्वेश्चन के बारे में या इसके भागों के बारे में, यानी इसके RPM वगैरह या इसकी कौन सी मोटर का प्रयोग करते हैं और कौन सी का नहीं, कैसे कैसे काम करती है, ठीक है। इसके अंदर जो मोटर प्रयोग कर रहे हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि वॉशिंग मशीन में कौन सी मोटर का प्रयोग किया जाता है, तो किसका प्रयोग किया जाता है,
मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कैपेसिटर स्टार्ट या किसका प्रयोग करते हैं, स्क्विरल केज मोटर का। ठीक है, किसका, कैपेसिटर स्टार्ट या स्क्विरल केज मोटर का। ठीक है, कैपेसिटर स्टार्ट और स्क्विरल केज मोटर का प्रयोग किया जाता है ना। तो उसके बाद में अपने को स्पीड के बारे में बात करें तो स्पीड लगभग क्या होती है, 1500 आरपीएम है ना, आरपीएम चक्कर प्रति मिनट। तो उसके बाद वाट क्षमता की बात करें कि कितने एचपी की होती है या वाट की होती है, वाटेज की होती है। तो एचपी की बात करें तो 0.45 एचपी पीछे बता गया हूँ, या 1/2 से लेके 1/4 एचपी पावर की मोटर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, उसके बाद में कैपेसिटर के बारे में बात करें, कितने माइक्रोफैराड का कैपेसिटर प्रयोग किया, तो 8 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर उपयोग किया जाता है। कितने क्वेश्चन हो गए, स्पीड के मोटर के बारे में, कैपेसिटर स्टार्ट मोटर या स्क्विरल केज मोटर, स्पीड होगी 1500 आरपीएम और वाटेज क्षमता होगी 0.45 एचपी, 1/2 से लेके 1/4 एचपी हाउस पावर की मोटर का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इसकी पावर रेटिंग होगी, इसकी पावर रेटिंग होगी जिसके बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, वाटेज क्षमता मैंने नहीं लिखाई इसकी, इसका पूछा भी नहीं जाता वाटेज क्षमता। अगर यहाँ पे अपने को यूनिवर्सल मोटर के बारे में पूछता मिक्सर के लिए तो वहाँ पे अपने लिख देते 100 से लेके 650 वाट तक। ठीक है, लगभग क्वेश्चन पूछा जाता तो डाटा यही मिलता है अपने को 400 वाट। तो इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा यही पूछा जाता है कि कौन सी मोटर का प्रयोग किया जाता है, जो अपनों ने लिख लिया है। ठीक है, उसके बाद में जो अब डीएमआरसी में क्वेश्चन पूछा गया था वो यही पूछा गया था, आपके सामने जो क्वेश्चन स्क्रीन पे दिख रहा है वो था कि इनमें से किस प्रकार की वॉशिंग मशीन में कपड़े धोते समय ड्रम घूमता है। पसेल्टर वॉश टेक्निक 500 से 2000 आरपीएम, ये तो स्पीड दे दी, इसका तो कोई मतलब नहीं है। यहाँ से आ गया टम्बलर और ये आ गया एजिटेटर वॉशिंग टेक्निक। तो आंसर क्या था, टम्बलर प्रकार की मशीन जिसमें धोते समय वॉशिंग ड्रम या वॉशिंग मशीन में धोते समय ड्रम घूमता है। तो आंसर क्या हो जाए, टम्बलर हो गया। ठीक है, इसके बाद अपने बात करते हैं इसके दोष के बारे में और निवारण क्या क्या होते हैं, कौन कौन से दोष होते हैं। जो यहाँ पे मैंने दे रखा है पूर्ण ऑटोमेटिक मशीन, तो इसके बारे में पढ़ने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो इसमें आपको मैंने बता ही दिया कि इसमें जो व्यक्ति कार्य कर रहा है उसको ज़्यादा काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें कपड़े अपने आप धुल जाते हैं और अपने आप सूख जाते हैं, इसमें ज़्यादा वर्क करने का ज़रूरत नहीं होता है। ठीक है, उसके बाद में अपने बात कर रहे थे मशीन के दोष और निवारण के बारे में। ठीक है, तो दोष और कारण और निवारण इसके बारे में बात करेंगे। बहुत बार इससे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, बट नॉर्मली जो इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, एग्ज़ाम में ऐसे क्वेश्चन कभी नहीं आते हैं। ठीक है, और पूछ लिए जाए तो ऐसे पूछे जाते हैं कि कौन सी मोटर का प्रयोग करते हैं, कितने एचपी की होती है और कैपेसिटर कितने माइक्रोफैराड का प्रयोग करते हैं। ठीक है, दोष, पहला दोष है अपना मोटर नहीं चल रही है। ठीक है, पहला दोष क्या है, मोटर नहीं चल रही है। तो इसके बारे में अपने बात कर रहे हैं, मोटर स्टार्ट नहीं हो रही है। तो कई बार हो जाता है मोटर नहीं स्टार्ट हो रही, तो अपने बार बार चेक करते हैं। तो उसके लिए अपने क्या, पहले तो कारण के बारे में बात करें, क्या कारण होने चाहिए। तो सप्लाई कोर ओपन सर्किट हो सकता है, जैसे अपने वायर से सप्लाई दे रहे हैं उसको, वो क्या हो सकता है, ओपन सर्किट हो सकता है, यानी कि ओपन हो सकता है, कहीं से अपने चेक कर सकते हैं। प्लग टॉप भी ओपन हो सकता है और सप्लाई फ्यूज भी उड़ सकता है। उसके बाद में मोटर की वाइंडिंग भी ओपन सर्किट हो सकती है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सप्लाई टेस्ट लैंप से उसको चेक करेंगे और आसानी से उस दोष को दूर कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट दोष अपना मोटर को स्टार्ट करने से पर फ्यूज उड़ जाता है। तो फ्यूज प्रॉपर, यानी कि फ्यूज उड़ जाता है तो फ्यूज हो सकता है प्रॉपर रेटिंग का ना हो। जैसे अपने को 5 एम्पियर का फ्यूज चाहिए जो 5 एम्पियर की धारा को सेंड कर सके, तो वहाँ पे अपने 2 एम्पियर का यूज कर रहे हैं, तो ये कभी यूज नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो वहाँ पे किसका प्रयोग करना चाहिए, 5 एम्पियर का ही प्रयोग करें। जहाँ पे अपने को रेटिंग जो सेलेक्ट की है उसका प्रयोग करेंगे। इसके कारण भी हो सकता है। दूसरा अपना है कि टर्मिनल कनेक्शन शॉर्ट सर्किट भी हो सकते हैं। यहाँ पे अपने टर्मिनल कनेक्शन, यानी कि यहाँ पे ये वायर कसा हुआ है
तो ये कनेक्शन क्या है, यहाँ पे टर्मिनल कनेक्शन डिले हो सकते हैं या शॉर्ट सर्किट हो सकते हैं, तो उसको अपने दोष को दूर कर सकते हैं प्रॉपर रेटिंग का फ्यूज लगा के या मोटर के टर्मिनल कनेक्शन को चेक करके अपना उसको दोष को दूर कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपने पास है कि मोटर गर्म हो जाती है या साथ ही आवाज़ करती है। एक तो मोटर गर्म होती है और साथ में क्या है, आवाज़ करती है। तो इसके लिए क्या होगा, तो मोटर क्या है, कॉइलें शॉर्ट सर्किट हो सकती है मोटर की, तो मोटर गर्म होती है। ठीक है, शॉर्ट सर्किट होगी तो हीट उत्पन्न होगी। ठीक है, हीट उत्पन्न होगी तो हीट के कारण क्या होगा, मोटर गर्म हो सकती है। दूसरी बात, बेयरिंग जाम हो सकते हैं, उसके घर्षण के कारण भी हीट उत्पन्न होती है। ठीक है, जिसके कारण क्या है, आवाज़ करती है। तीसरी बात है कि शाफ्ट ढीली हो सकती है, शाफ्ट ढीली होने के कारण बहुत आवाज़ आती है। ठीक है, जिससे नुकसान भी हो सकता है। तो उसको क्या करेंगे, अपने मोटर को टेस्टिंग लैंप से द्वारा टेस्ट करेंगे या उसको चेक करके उस कॉइल में शॉर्ट सर्किट सही करेंगे। उसके बाद में अपने बेयरिंग जाम है तो उसको चेंज कर देंगे। ठीक है, और बहुत कम प्रतिरोध देगी, जिसके कारण शॉर्ट सर्किट हो तो प्रतिरोध क्या होगा, अधिक हो जाता है। उसके कारण क्या है, शाफ्ट बेयरिंग अगर ढीली है तो उसको सही करेंगे, और शाफ्ट को अगर शाफ्ट ढीली है तो उसको भी सही करेंगे, और बेयरिंग ख़राब है तो उसको चेंज कर देंगे। उसके बाद में नेक्स्ट अपना मोटर झटका देती है हाथ लगाने से। तो किसी हो सकता है कोई बॉडी मतलब वाइंडिंग का कोई तार क्या है किसके साथ टच हो रहा हो बॉडी के साथ, तो भी क्या झटका आ सकता है। तो इसके लिए क्या करते हैं, अर्थिंग की जानी चाहिए, बू अर्थिंग की जानी चाहिए, जिससे क्या अर्थिंग करंट झटके से आसानी से बचा जा सकता है और दूसरे उपकरणों की सुरक्षा भी करती है। दूसरी बात है, इसमें मशीन के मोटर के धातु बॉडी से टच हो रही है, ये तो बात सही है कि पहला यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मोटर को झटका देती है तो बॉडी से कोई बार टच हो रही है तो करंट आ सकता है। दूसरी बात है कि मोटर की कॉइल बूझ बरके तो कोई भी अगर अपने अर्थिंग करते हैं तो उस अर्थ वायर से कोई करंट फ्लो हो रहा है तो वो किसके कारण होगा, अगर बॉडी से कोई करंट टच होके अर्थ वायर से फ्लो हो रहा है तो उसके कारण हो सकता है कि झटका लग सकता है, क्योंकि अंदर कोई बॉडी से कोई वाइंडिंग टच हो रही है उसके कारण ना शॉर्ट सर्किट। तो यहाँ पे क्या इंसुलेशन होना चाहिए, यहाँ खोल के चेक करके वाइंडिंग को उस पर वार्निश कर देनी चाहिए। तो ये थे इसके दोष। ठीक है, तो क्वेश्चन के बारे में अपने बात कर ही ली। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर करें। और एक बात ध्यान रखें कि यहाँ पे जो क्वेश्चन करवाए जाएंगे वो एग्ज़ाम से रिलेटेड ही करवाए जाएंगे। जैसे मैंने 2-3 क्वेश्चन बताए इसमें, वो इम्पोर्टेंट है, इसके बारे में पूरे इसकी वर्किंग के बारे में बताया। तो जल्दी में बताया दोस्तों, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि अगला नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच जाए। ठीक है, थैंक यू, धन्यवाद।